हेलो दोस्तों, फिर से एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास आया है एक ब्लूटूथ का स्पीकर और इसका कंपनी का नाम है दोस्तों, देख सकते हैं माइक्रोटेक। और दोस्तों इसका मॉडल नंबर भी पीछे लिखा गया है, तो बैक साइड में दिखा देता हूँ। देख सकते हैं मॉडल नंबर MT10 Pro। दोस्तों ये 5 वोल्ट में DC में चलता है, इसमें अंदर बैटरी है। और दोस्तों इसका पावर है दोस्तों 10 वाट का दिया गया है, देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है। तो दोस्तों इसका प्रॉब्लम है दोस्तों, चार्जिंग पिन इसका ख़राब हो गया है। जब हम यहाँ पर चार्जिंग पर लगाते हैं, इसका दोस्तों चार्जिंग का कनेक्टर उखड़ गया है, तो इसको हम नया वाला चेंज करेंगे। इसको खोलने के लिए दोस्तों हमारे पास एक स्क्रू ड्राइवर होना ज़रूरी है, और इसमें दोस्तों इधर 4 और इधर 4 इसमें स्क्रू दिया गया है, तभी ये खुलेगा। तो चलिए दोस्तों इसको खोलते हैं। देख सकते हैं खोल गया है। तो एक एक करके मैं आज सारे को खोल देता हूँ और वीडियो को स्किप कर देता हूँ, क्योंकि लंबा हो जाएगा वीडियो। तो दोस्तों हमारे सारे स्क्रू निकाल चुके हैं हम। तो इसको हम खोलने के लिए नीचे दोस्तों एक रबड़ लगा है, तो इसको हम थोड़ा सा हॉट गन से गर्म करेंगे और दोस्तों इसको खोल देंगे। हॉट गन लेंगे और यहाँ पर दिखाएंगे, तभी ये खुलता है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर ये लगा था नीचे, तो इसको हम गर्म कर लिए थे, तो ये खुल गया है दोनों स्टिकर। अभी हम इसको ओपन करेंगे। तो देख सकते हैं ओपन हो चुका है, और यहाँ पर कुछ भी नहीं लगा है, बस कैबिनेट है ये। और यहाँ पर देख सकते हैं 2 स्पीकर लगा है, और दोस्तों ये 5 वाट का है। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है 5 वाट। और दोस्तों इसमें 2 कनेक्शन गया है, देख सकते हैं। ये है एक स्पीकर का है, देख सकते हैं ये वाला नीचे का, और ये वाला जो केबल लगा है ये वाला ऊपर स्पीकर का है। 2 तो हो गया है। और दोस्तों यहाँ पर जो लगा है ये दोस्तों लाइट के लिए लगा है। जो जब हम MP3 चालू करेंगे यहाँ पर लाइट जलेगा, ठीक है। और नीचे साइड पर जो है रेड कलर में, ये दोस्तों बैटरी के लिए है, देख सकते हैं ये वाला है। और दोस्तों यहाँ पर एक मदरबोर्ड छोटा सा लगा है, जिसे हम किट भी कहते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, अभी मदरबोर्ड को ओपन कर लेते हैं, क्योंकि हमें इसको रिपेयर करना है। और इसमें हम अभी एक चार्जिंग का पिन को इसमें लगाएंगे। इसमें 2 स्क्रू लगा था छोटा छोटा, तो दोनों को हम निकाल चुके हैं और इसमें चिपका देते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों ये है हमारा इस MP3 बोर्ड का मदरबोर्ड। और दोस्तों इसमें देख सकते हैं 4 स्विच लगा है, और एक USB के लिए है, और यहाँ पर मेमोरी कार्ड के लिए है। और दोस्तों यहाँ पर जो हमारा चार्जिंग का पिन लगा था, और ये है हमारा ऑक्स के लिए, और ये है हमारा ऑन ऑफ स्विच के लिए। और जो ऊपर की तरफ जो है दोस्तों ये वाला, ये दोस्तों हमारा है माइक के लिए। एक बड़ा सा माइक दिया है, इसमें हम बोलेंगे तो यहाँ पर स्पीकर पर सुनाई देगा। दोस्तों आपको दिखा देता हूँ IC वगैरह। ये इसका साउंड IC 2 ठो लगा है, क्योंकि इसमें 2 ठो स्पीकर लगा है, इसलिए यहाँ पर 2 ठो हमारा साउंड IC लगा है। तो दोस्तों ये जो IC देख रहे हैं ये है हमारा पावर सप्लाई, इसमें लगा है इसको ऑन करने के लिए पावर सप्लाई। तो इतना है ये। अभी हम इसको एक पिन को लगा देते हैं, चार्जिंग पिन, और आपको
चार्ज करके दिखाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये है इसका मदरबोर्ड और ये है हमारा चार्जिंग पिन। तो अभी हम इसको इसमें लगाएंगे और सोल्डिंग करेंगे और आपको दिखाएंगे चार्जिंग हो रहा है कि नहीं। थोड़ा सा इसमें पेस्ट लगाएंगे क्योंकि अच्छे से ये चिपकेगा। तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा ये चार्जिंग का पिन कंप्लीट हो चुका है, हम लगा चुके हैं, देख सकते हैं अच्छे तरीके से। अभी दोस्तों हम क्या करेंगे, जो आता है हमारा ये हॉट गन जो आता है उसमें एक ग्लू लगता है, देख सकते हैं ये, इसको हम थोड़ा सा इसमें लगा देंगे क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग हो जाएगा थोड़ा सा। तो दोस्तों आपका जब भी ऐसा चार्जिंग का प्रॉब्लम आए तो आपको क्या करना है, ऐसा जो आता है ये जो गम, इसको आप लगा देंगे तो बहुत ही अच्छी तरीके से दोस्तों ये बैठ जाएगा और निकलेगा भी नहीं, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हो जाता है, जल्दी जो टूट जाता है पिन ऊपर जाता है, ऐसा प्रॉब्लम बहुत ही कम आएगा। तो देख सकते हैं हो चुका है ये, ग्लू को हम लगा चुके हैं। अभी हम क्या करेंगे, फिटिंग करेंगे। दोस्तों हमारे चार्जिंग में पिन अच्छे से लगा चुके हैं, इसमें ग्लू को लगाकर देख सकते हैं यहाँ पर ऊपर ग्लू लगा दिए हैं। और दोस्तों आपको चार्जिंग कनेक्टर लगाकर आपको दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर रेड कलर में लाइट शो कर रहा है, तो ठीक है, इसको हम फिटिंग कर देते हैं। दोस्तों इसको जब जितना भी ब्लूटूथ का स्पीकर है आप जब इसको फिटिंग करोगे तो आपके पास आप एक गलती बिल्कुल ही नहीं करना, ये जो बैटरी का ये जो कनेक्टर है ये दोस्तों बाकी में नहीं लगाना है, नहीं तो ये पूरा ख़राब हो जाएगा। ये बोर्ड आपको बैटरी पर ही लगाना है। तो ठीक है, इसको हम फिटिंग कर देते हैं हो रहा है कि नहीं। तो अभी हम क्या करेंगे, चार्जिंग पर इसको लगा देते हैं और इसमें लिखा गया है 5 वोल्ट। तो हमारा चार्जिंग का जो चार्जर होता है मोबाइल का, ये भी हमारा 5 वोल्ट रहता है। तो आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पर रेड कलर में लाइट शो कर रहा है। तो चलिए कुछ टाइम इसको हम चार्जिंग पर लगा देते हैं और आपको फिर इसको ऑन ऑफ करके दिखाएंगे। दोस्तों हमारा ये बॉक्स चार्जिंग हो चुका है, थोड़ी देर हम इसको चार्जिंग पर लगा चुके हैं। अभी हम आपको ऑन करके आपको दिखा देते हैं। देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त कलर दिख रहा है। FM mode, Bluetooth mode. तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा ये स्पीकर तो चालू हो चुका है और इसका चार्जिंग भी अच्छे से चार्ज हो रहा है। दोस्तों डिस्क्रिप्शन पर मैं एक लिंक दूंगा आपको,
जितना भी आज तक ब्लूटूथ का स्पीकर ऐसा वाला हो या जैसा भी हो, उसका साउंड ऐसे दोस्तों ख़राब हो जाता है। तो दोस्तों क्या होता है, साउंड ऐसे जब ख़राब हो जाता है मार्केट में बिल्कुल ही नहीं मिलता है दोस्तों। इसलिए मैं एक साउंड ऐसी जुगाड़ करके उसको यूनिवर्सल साउंड ऐसी बना चुका हूँ मैं। और कैसे उसको लगाते हैं वो डिस्क्रिप्शन पर वीडियो का लिंक को डिस्क्रिप्शन पर जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं और चेक करके आप जैसे मैंने बताया है उस तरह से आप लगाओ हुए तो साउंड ऐसी जो ख़राब हो गया होगा आपका स्पीकर तो साउंड चालू हो जाएगा।